स्पेशली ABCI को, जिन्होंने आज ये इट वॉज द टफेस्ट वन। इसको एक बड़ी देर से हमें देरीना कोशिश भी इनकी थी, और आज बड़ी देर के बाद जो है कि हम कामयाब हो गए और आज ये ब्रेक थ्रू हो गया है। इससे मैं मुबारकबाद देता हूँ ABCI को, और मुबारकबाद देती आवाम को कि यहाँ की आवाम को आसानी हो जाएगी। हमारा रेलवे ट्रैक जो है अभी इनसे मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह इसी साल में इसका खड़ी जो है हमारी ट्रेन चल भी सकती है। इसके लिए आज खुशी का दिन है, मुबारकबाद दे विल कंप्लीट इट इन ऑल रेस्पेक्ट। थैंक यू सर। किस तरीके के First of all, thanks to Almighty Allah, the local administration, the district administration, our client, Ercon Railway, the Northern Railway, जो हमारे सपोर्ट में यहाँ खड़े रहे इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने में। तो दिस वाज द टफेस्ट टनल एंटायर रीजन, लेकिन हमारे इंजीनियर्स, हमारे लड़कों ने मेहनत की, आज इसका ब्रेक हो गया। तो ये तकरीबन 1.96 किलोमीटर की टनल जो पिछले कई सालों से काम चल रहा था। तो इसका अवार्ड ABCI को दिसंबर 2009 में मिला। कुछ कंडीशन ऐसी रही, कुछ हालात ऐसे रहे, पैंडेमिक की वजह से काम मिले रहा, अदरवाइज ये बहुत पहले कंप्लीट हो जाता। तो अभी लड़कों ने मेहनत की है इस पर, तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आज ये ब्रेक थ्रू हो गया। मैं मुबारकबाद देता हूँ अपने इंजीनियर्स को, अपनी टीम को, अपने सपोर्टिंग्स को, चाहे वो लंबाडी हो, चाहे इरकान हो, चाहे नॉर्दर्न रेलवे हो, चाहे एडमिनिस्ट्रेशन हो, चाहे पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन हो, जो हमारे साथ खड़े रहे इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए। अभी इसमें कुछ और काम बाकी है, अभी ब्रेक हुआ है, अभी सेकेंडरी सपोर्ट सिस्टम इसमें है। इंशाल्लाह बाय एंड ऑफ दिस ईयर ये ऑपरेशन हो जाएगी ये टनल, और ये बहुत अच्छी टनल बनने जा रही है। बहुत अच्छा काम हुआ है इसमें। तो इसमें काफ़ी चैलेंजेस हमें देखने को मिली, इसका वीक जियोलॉजी